استغفر ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله ارسله بالحق بشيرا ونذيرا اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود وقال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم محترم بزرگان دین میرے عزیز نوجوان ساتھیوں دوستوں اور پردے میں بیٹھی خواتین اسلام تمام قسم کی تعریفیں اس اکیلے اللہ وحدہ لا شریک لہو کے لیے لائق و زیبا ہے جس نے ساری کائنات کو اکیلے تنے تنہا پیدا کیا وہی اللہ رب ذوالجلال کی کرم فرمائی ہمارے اوپر اس کی توفیق ہمارے اوپر کہ ہم مسلمان ہیں کلمہ گو ہیں اور اسلام کی تعلیمات ہم وقتاً فوقتاً سنتے ہیں اللہ تعالیٰ سے میں دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ ہم تمام کو آج جس طرح جمعہ کی مجلس میں جمعہ کے دن ہمیں مبارک گھڑیوں میں جمع کیا ہے اللہ سے میں دعا کرتا ہوں اللہ ہم سب کو جنت میں بھی ایسے ہی ملائے جنت میں بھی ہم سب کو داخل عطا فرمانے کی داخل ہونے کی توفیق عطا فرمائے آمین میرے دینی بھائیو سورۃ التوبہ آیت نمبر 120 پر 8 اور 120 پر 9 میں نے تلاوت کی ہے خطبہ مسنونہ کے بعد اس آیت کا میں ترجمہ بتاؤں گا اس سے پہلے جو موضوع ہے ان دونوں آیتوں کے اوپر میں آپ کے سامنے بولنا چاہ رہا ہوں وہ ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حرص نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خواہش کہ تمام لوگ اسلام لائیں تمام لوگ ہدایت پا جائیں ان دونوں آیتوں کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ ایک صفت اللہ تعالیٰ نے پورے جامع انداز سے بیان فرما دیا ہے دیکھو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صفتیں بے شمار ہیں بہت سارے ہیں ایک ایک کو بھی اگر گنیں ایک خالی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ چہرہ مبارک اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ صورت مبارک کو دیکھ کر ہی لوگ اسلام قبول کر لیتے تھے باغی آتے تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کرنے کے لیے پروپیگنڈا کرتے پلان کرتے مکے کے اندر باقاعدہ رات میں میٹنگ ہوتی صبح صبح یا نہیں بولے تو رات کے اندھیروں میں نکل جاتے اللہ کے نبی کو قتل کرنے کے لیے جب اللہ کے نبی کے سامنے حاضر ہوتے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کو بتا دیتے کہ تم کس ارادے سے آئے ہو اور یہ وحی کے ذریعے سے ہوتا تھا تو دشمن حیران ہو جاتے پریشان ہو جاتے میں اور ہمارے ساتھیوں کے علاوہ تیسرا کوئی نہیں تھا آپ کو کیسے پتا چل گیا اس طرح سے ہکے بھکے ہو جاتے اور اللہ کے نبی کو دیکھ کر اسلام قبول کر لیتے وہ امامہ
जो बाद में इस्लाम कबूल करते हैं, यमन के बादशाह और शहजादे थे, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा देखना गवारा नहीं था। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद नबवी में सुतून से उनको बांध दिए थे। 3 दिन तक वो ऐसे ही रहे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आते, मुलाकात करते, क्या हाल है उमामा, बोलते कुछ भी नहीं, जवाब भी नहीं, बात करना पसंद नहीं, देखना गवारा नहीं। 3 दिन के बाद 4वें दिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सर उठा के देखे, जब अल्लाह के नबी ने कहा इनको रिहा कर दो, छोड़ दो, सुभान अल्लाह, देखना था। गए बाहर, गुसल किए, आए फिर वापस, फौरन अल्लाह के नबी के पास आए, कलमा पढ़ लिए। यानी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफतें बेशुमार हैं, खाली एक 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 अगर सिफतें हम गिनाएं तो सुभान अल्लाह बहुत बहुत जामियत है। मैं जो आपके सामने रखने जा रहा हूँ, अल्लाह के नबी की हिरिस कैसी थी, अल्लाह के नबी की तड़प कैसी थी। एक शायर कहते हैं, कभी ताइफ में पत्थर खाए, कभी ताइफ में पत्थर खाए, मक्के में मुकद्दस खून टपका, वो कैसी तड़प थी कि सब इंसान हिदायत पाए, सब इंसान हिदायत लाएं, ये अल्लाह के नबी की बड़ी ख्वाहिश थी। देखो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस आयत में फरमाया, आयत का तर्जमा सुने आप, लकद जाअकुम रसूलुम मिन अन्फुसिकुम, ऐ लोगो, अल्लाह ताला फरमा रहे हैं नबी के जरिए से, वही है ये, अल्लाह ताला कहते हैं ऐ लोगो तुम ही में से एक रसूल को हमने भेजा है, एक रसूल तुम्हारे पास तशरीफ ला लिए हैं, मिन अन्फुसिकुम अजीजुन अलैहि मा अनितुम, अजीजुन अलैहि मा अनितुम, तुम्हारा तकलीफ में मुबतला होना, तुम्हारे ऊपर मशक्कत आना, ये नबी के ऊपर गिरा गुजरता है। हरीसुन अलैकुम, तुम्हारे ऊपर वो बड़े हरीस हैं, वो तुम्हारे ऊपर हिरिस रखे हुए हैं, बिल मुमिनीन, के तुम मोमिन बन जाओ, वो हिरिसमंद हैं तुम्हारे से, तुम्हारे ऊपर वो ख्वाहिश रखे हुए हैं कि तुम ईमान लालो, बिल मुमिनीन रऊफुर रऊफुन, यानी अल्लाह ताला कहते हैं कि ईमान वालों के हक में वो बड़े नरम नरम दिल हैं। और अल्लाह ताला आगे फरमाते हैं, ऐ नबी आपसे ये मुंह मोड़ लेते हैं तो आप कहें हसबुनल्लाह, अल्लाह हमारा काफी है, वो अकेला है, वो अर्श अजीम का रब है, इस तरह से फैन तवल्लो फकुल हसबी अल्लाह ला इलाहा इल्ला हु अलैहि तवक्कलतु वहु रब्बुल अर्शिल अजीम। देखो दो बातों के ऊपर मैं आपको तवज्जो दिलाना चाहता हूं इस मौजू के ऊपर। पहली बात यह कि तुम्हारा तकलीफ में मुबतला होना नबी के ऊपर गिरा गुजरता है, नबी को तकलीफ होती है। कौन सी तकलीफ? अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तो इंसान के फितरत में तकलीफ रख दिया है, लकद खलकनल इंसान फी कबद, इंसान पैदा होता है तकलीफ में, यानी तकलीफों को वो सामना करता है इंसान। देखो तकलीफें दो तरह की हैं, एक तकलीफ मशक्कत है, यानी मुसीबत जो भी हमारे ऊपर आती है फितरी तौर पर, माँ पैदा करती है बच्चे को तकलीफ में, बच्चा पैदा होता है चीखते चिल्लाते रोते, फिर वो तकलीफों से गुजरता है, वो तकलीफ मुराद नहीं है यहाँ पे, वो तकलीफ मुराद है, वो मशक्कत मुराद है जिसको अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरतुल अलम नशरह के अंदर जिक्र किया, वदाना अनका विज़रक अल्लज़ी अनक़ज़ ज़हरक, अल्लाह ने फरमाया तुम्हारे पीठ टूट रही थी, तुम्हारे पीठ के ऊपर जो बोझ था वो बोझ हमने उतार दिया है। वो कौन सा बोझ है? वो यही मशक्कत, फितरत, फितरत में जो तकलीफें हैं वो नहीं, जो हमारे को मुआशरे में खराबियां दिखती हैं, फसाद की, फितनों की, शिर्क की, रस्म और रिवाज की, ये जितने भी चीजें हम देख रहे हैं मेरे भाइयों, आंखें आंखें रोब अगर नहीं रहते मक्के के अगर हालात आप सुनेंगे तो, ऐसे तकलीफों के माहौल में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा, पला बड़ा, अल्लाह के नबी ने सबको गौर किया, कैसे कैसे तकलीफें थी। एक नजर अगर हम करें, एक एक बात पे भी अगर गौर करें मेरे भाइयों, सुभान अल्लाह, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने दीन इस्लाम देकर मेरे और आपके ऊपर कैसा इनाम किया, कैसी दौलत अल्लाह ताला ने मेरे और आपके ऊपर निछावर किया, हमें अंदाजा होगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के माहौल, जब अल्लाह के नबी मक्के में थे, पूरी जिंदगी के अल्लाह के नबी के 50 पर 3 साल मक्के में गुजरे, देख रहे थे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, देख रहे थे माहौल कैसे बिगाड़ की तरफ तेजी से आगे बढ़ रहा है, डिलीवरी होती मां की, खाट के बाजू, चारपाई के बाजू गड़ा होता था, गड़ा खोद के रखते थे लोग, इसलिए कि बच्चा पैदा हुआ तो माशरे में पलेगा, घर में पलेगा, बच्ची अगर पैदा हुई तो इसी गड़े में फेंक के लोग चले जाते थे। रोंगटे खड़े कर देने वाले वाकियात अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी आंखों से देखा, यह तकलीफ अल्लाह के नबी को खाए जा रही थी, यह तकलीफ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कमर तोड़ रही थी, इसीलिए अल्लाह ने फरमाया वबदाना अनका विज़रक अल्लज़ी अनक़ज़ ज़हरक, हमने आपकी कमर को सीधा किया,
आपके तकलीफ, आपके पीठ के ऊपर जो बोझ था उस बोझ को हमने उतारा। ये मशक्कत थी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए, ये ग्रां गुजरता था अल्लाह के नबी को। ये चीखने वाली जो आहे ही बच्चियों की, छोटी छोटी मासूम बच्चियां। एक साहबी आते हैं अल्लाह के नबी से, कहते हैं अल्लाह के नबी मेरे हां एक बच्ची हुई, मेरी बीवी ने छुपा दिया। बड़ी होने के बाद मुझे मालूम हुआ, बाजू घर में पल रही थी बच्ची, मैं देख रहा था, उससे मानूस हुआ, उससे मोहब्बत से बातें करने लगा। मेरी बीवी आके मुझसे कहने लगी, शायद अब इन्हों भी मोहब्बत करने लग गई है बच्ची से, अब हकीकत बता दें कि ये बाजू घर में जो पल रही बच्ची वो हमारी बच्ची है। गवारा नहीं हुआ, दिल बर्दाश्त नहीं हुआ, फौरन लेके गए और दूर जंगल में, बयाबान में लेके गए और वहां गड़ा खोद रहे थे। बच्ची बार बार बोल रही थी, अब्बू किस लिए तकलीफ पड़ रहे हैं आप, अब्बू किसके लिए ये गड़ा खोद रहे हैं आप, ये मशक्कत आप क्यों उठा रहे हैं। बट बच्ची बालों के ऊपर पड़ने वाली मिट्टी को निकाल रही थी। आखिरकार उसी बच्ची को ये दरिंदा सिफत बाप गड़े में डाल देता है, अल्लाह अकबर, गड़े में डाल देता है और निकल जाता है। मिट्टी डालकर किस तरह से वो दरिंदगी, वो वहशानियत दिलों के अंदर भरी थी माहौल में, मक्के में अल्लाह के नबी वो सब देख रहे थे। कभी ऐसा भी होता कि रास्ते में चलते चलते एक बड़े गहरे कुएं में औरत बच्ची को ढकेल दिया जाता, बच्ची को ढकेल दिया जाता और वो पुकारती रहती, चीखती रहती, ये चला जाता, इतनी दूर चला जाता, उसकी आवाज आहिस्ता आहिस्ता खत्म हो जाती। ऐसे दरिंदा सिफत लोग मौजूद थे उन माहौल में, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पल रहे थे, आंखों से देख रहे थे। वो मशक्कत थी अल्लाह के नबी को, वो गिरा गुजरता था। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाहते थे कि इनको मैं कैसे बताऊं, इनको मैं कैसे रोकूं, ये बच्चियों की मदद मैं कैसे करूं। अल्लाह के नबी चाह रहे थे, सुभान अल्लाह, वो बच्चियों की आवाजों में एक एक दर्द भरा, एक दर्द भरा मदद का एक एक निदा थी, मदद की पुकार थी कि हमें कौन बचाने वाला आएगा। सुभान अल्लाह, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने भेजा, वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन, रहमतुल लिल आलमीन बना के नबी हम तुम्हें भेज रहे हैं। के कैसी रहमत है, अल्लाह अकबर। वो बच्ची एक वक्त ये लोग मक्के के अंदर लोग दफन करने वाले, सुभान अल्लाह, जब मक्के को उमरा करने के लिए जब अल्लाह के नबी आते हैं, तशरीफ लाते हैं, छोटी मासूम बच्ची उमामा भागते हुए अपने चचा या मामुओं को देखकर आती है। हजरते अली रजी अल्लाह अन, एक तरफ एक और साहबी साद रजी अल्लाह अन, ये मेरी बच्ची है बोलने वाले बन गए। कैसा काया पलट दिया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ सालों में। मैं क्यों बोल रहा हूं, इसलिए कि लड़ाइयां होती थी मक्के में, रिकॉर्ड करने वालों ने रिकॉर्ड किया 1700 लड़ाइयां, 1700 जंगें हुई। बात छोटी थी, बात यह कि कभी ऐसी लड़ाई होती, घोड़ा बांधने के लिए जगह मेरे को नहीं मिली, कोई और कब्जा कर लिया। 120 साल तक वो जंग जारी थी, 120 साल जंग चलती रहती। उम्रें बीत गई, औलाद के ऊपर ये जंगों को रख के जाते, बोझ रख के जाते, ये खर्ज है तेरे ऊपर, देख मेरे बाप को कत्ल किया था, मैं भी कत्ल कर रहा हूं, तू भी कत्ल करना। ये विरासत में तकसीम होती थी लड़ाइयां। अल्लाह अकबर मेरे भाइयों, ऐसी लड़ाइयों को अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिर्फ 10 साल के माहौल में, कम मुद्दत के अंदर अंदर अल्लाह के नबी ने इस इंसाफ का बोलबाला आम कर दिया, अमन को फैला दिया, इस्लाम की शांति, वो अमन की उन्नति को अल्लाह के नबी ने, चराग को अल्लाह के नबी ने चार दांग आलम फैला दिया, इसके रोशन को अल्लाह के नबी ने आम किया, सुभान अल्लाह। तो देखो मेरे भाइयों, ये सब माहौल को हम देख रहे हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफ हो रही थी, और इसी तरह अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये भी देख रहे थे, सूदी कारोबार, सूदी लेन देन का मामला अल्लाह के नबी के जमाने में अपनी आंखों से देख रहे थे। अल्लाह के नबी कैसे कैसे लोग पिसे जा रहे थे, जुल्म करने वाले इस कदर जुल्म करते, किसी को खर्च देते, उसकी जगह, प्रॉपर्टी, उसके रहने का घर पूरा छीन लेते। आज भी हम एक दो देख लेते हैरान हो जाते, वो जमाने के देखेंगे, वो जमाने के सुनेंगे, अल्लाहु अकबर, रोंगटे खड़े होते हैं। आज तो देख के तरस भी नहीं आ रहा हमें, मेरे भाइयों एहसास हमें नहीं हो रहा। जरा हम उस कैफियत को देखें, जरा कुत्तों के साथ जैसा सुलूक होता है, पकड़ने वाले जैसा पकड़ते हैं, घसीटते हुए, ढकेलते हुए, पटकते हुए, इंसानों के साथ वैसा सुलूक होता था, कोई खर्ज नहीं फेरता, उसके साथ ऐसे ही दरिंदगी के साथ सुलूक करते, उसके गले में रस्सी डालते, हाथों को बांध देते, बाजार में मंडी में ले जाके बेचते, बच्चों को, मासूम औरतों को, बड़ों को, बूढ़ों को,
ये जैसे तरकारी बेचते हैं, सौदा बेचा जाता है, ऐसा मर्दों और औरतों या वो माजूर वो मजबूर लोगों को भी बेचा जाता था। ऐसा माहौल था मेरे भाइयों, उस माहौल को अल्लाह के नबी ने इंसाफ में कैसा बदला। ये तकलीफ थी, अल्लाह के नबी को इसे देखकर बर्दाश्त नहीं होता था। अल्लाह के नबी चाह रहे थे कि मैं इंसाफ को कैसे आम करूं, मैं इंसाफ को कैसे फैलाऊं, मैं इन लोगों की कैसे मदद करूं। ये तकलीफ थी अल्लाह के नबी को। सुभान अल्लाह, अल्लाह के नबी ने किया क्या? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करते क्या ही, गारे हिरा में चले जाते, बर्दाश्त नहीं होता था अल्लाह के नबी को। वो पीठ वजन हो जाती थी, कमर टूट रही थी अल्लाह के नबी की, इसीलिए अल्लाह के नबी गारे हिरा में चले जाते। सुभान अल्लाह, ये तारीक माहौल को रोशन करने के लिए रब्बे जुल जलाल ने नबी को जो चुना, सुभान अल्लाह, चुना तो ऐसा इकरा बिस्म रब्बिकल्लज़ी खलक का पैगाम देके भेजा, पढ़ो, पढ़ाई की रोशनी से ये तारीक माहौल को रोशन कर दो, पढ़ाई की रोशनी से तुम ये सूदी लेन देन, ये जुल्म का बाजार जो गर्म है, ये लूट मार, ये लुटेरे जो बढ़ रहे हैं, ये दरिंदे जो जुल्म करते करते और बढ़ रहे हैं, इन तमाम को खात्मा करना है, इन तमाम को खत्म करना है तो पढ़ाई के जरिए से। सुभान अल्लाह, एक और अल्लाह रब्बुल आलमीन का जो पैगाम पहुंचा तो उसके बाद से ये शिर्क का बोलबाला भी खत्म हो गया। अरब की सरजमीन में शिर्क को पूरा सब पूरे से खत्म कर दिया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। देखो माहौल कैसा गर्म था। हलीमा सादिया रजी अल्लाह ताला अन्हा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब गोद लेती हैं, गोद लेने के बाद उनको उनकी वालिदा आमीना ने अंगूठी देती है। अंगूठी लाने के बाद वो तमाम लोग वहां मौजूद सब लोगों ने कहा कि देखो हलीमा, तुम्हें जो अंगूठी मिली है वो नाइला, बुध का नाम है नाइला, उसके ऊपर चढ़ाई कर दो, ये चढ़ाई कर यानी उसके ऊपर नजर नियाज कर दो, अगर नजर नियाज नहीं करे तुम्हारे अंदर ऐसे होगा वैसे होगा, यानी जो भी खुराफात है वो थोपना शुरू कर देती हैं। ऐसे रहने वाले घरानों में जीने वाले लोग सुभान अल्लाह कैसे बदल गए। वो सुमैया रजी अल्लाह तआला अन्हा का वाकिया हमें याद है, सुमैया रजी अल्लाह तआला अन्हा का वाकिया, और कैसे ऐसे बेशुमार शख्सियात अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर ईमान लाए। ईमान लाने के बाद गवारा किया अपने जिस्म को छिलने करने के लिए, अपने आप को अपने गर्दन को कटवाने के लिए भी, मगर दीन को छोड़ना गवारा नहीं किया। ऐसे माहौल में पलने वाले लोग, हलीमा सादिया भी उस वक्त राजी नहीं थी, जबरदस्ती उस अंगूठी को निकाल के गिरा दिया गया, मगर वो इसमें खुशी भी नहीं थी उनको कि अंगूठी नजरों नियाज को चढ़ाएं। बहरहाल उनके साथ ऐसा हुआ, माहौल इतना खराब था, इतना बुरा था। जब इकरा का पैगाम क्या उतरा, लोग धीरे धीरे इस्लाम को कबूल करने वाले बने और इस कदर मशहूर यानी इस्लाम को आम किया गया मक्के के अंदर ही, हिजरत करने से पहले ही। ऐसे ऐसे वाकियात हमारे सामने आती हैं। दुर्रा रजी अल्लाह तआला अन्हा कौन है? ये अबू लहब की बेटी। अबू लहब अल्लाह के नबी का जानी दुश्मन, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब भी जाते दावत इल्लाह का काम करने के लिए ये भी पीछे जाता, ये दीवाना है, इसकी बातें मत सुनो, ऐसे बोलते फिरता था। उसके घर में सुभान अल्लाह अल्लाह ने इस्लाम को दाखिल किया। मक्के के अंदर ही जब दुर्रा उनकी बेटी इस्लाम कबूल करती हैं, वो इस्लाम के ऊपर अमल करना चाहती हैं, उसको उनको बांध देता है अबू लहब। बांध देने के बाद कुछ ही दिन हुए तो वो मदीने को निकलकर हिजरत कर देती है। सुभान अल्लाह, ऐसे ऐसे वाकियात मेरे भाइयों, इस्लाम को आम, इस्लाम को कबूल करने के बाद इस कदर सुभान अल्लाह वो डट जाती हैं, साबित कदम रह के दिखाती हैं। यहां हुआ क्या, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक जुमला मैंने बताया कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो सिफत थी कि अल्लाह के नबी तमाम लोगों की तकलीफ को देखते तो खुद तकलीफ होते, खुद तकलीफ में मुब्तला होते। और आगे बताया गया हरीसुन अलैकुम बिल मुमिनीन रऊफुर रहीम, यानी तमाम लोग ईमान लाएं ये अल्लाह के नबी की बड़ी हिरिस है, हिरिस थी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। अल्लाह के नबी हर मर्तबा लोगों के हक में दुआएं करते, लोगों के हक में दुआएं करते, रात रात अल्लाह के नबी से कहते अल्लाहुम हदी कौमी फइन्नहुम ला यालमून, अल्लाह ये कौम नहीं जानती, ये लोग नहीं जानते कि मैं तेरा रसूल हूं। अल्लाह अल्लाह इन लोगों को हिदायत दे। मक्के के अंदर जब खून से रस हो गए अल्लाह के नबी, फरिश्ते पहाड़ों के आके बोले अल्लाह के नबी आप हुक्म दे, हम इनको कुचल देंगे, इनको सजा देंगे, दो पहाड़ों के बीच में पीस देंगे। अल्लाह के नबी ने जो दुआएं की थी वही दुआओं का नतीजा मेरे भाइयों, अगर हम इस्लाम कबूल ना किए होते, यहां तक दीन ना पहुंचा होता, जरा अंदाजा करो हमी यहां बैठ के इत्मीनान से एसी के अंदर बैठ के हम तसव्वुर कर सकते नहीं, वो गुलामाना जिंदगी, वो जालिमों के नीचे पीसने वाले लोगों को आज भी हम देखते हैं अखबारात,
फलस्तीन के अंदर फुला मस्जिद मुनहदिम हो गई, मस्जिद को गिरा दिया गया, जख्मों को देखते ही थोड़ी देर के लिए हम दिल पिघला देते हैं, थोड़ी देर के लिए हम आह बोलने लगते हैं, थर थराता है, थोड़ा कपकपाता है हमारा बदन, फिर दूसरे लम्हे उसी शैतान के गुलाम बन जाते हम लोग, उसी शैतान के पुजारी बन जाते हम लोग। ये सब वाकियात देखने के बावजूद हमारा दिल ईमान से लबरेज नहीं होता मेरे भाई, ये सब क्यों? इसलिए हम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिरिस को नहीं समझे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिरिस ये थी कि सब लोग हिदायत पा जाएं, अल्लाह के नबी की हिरिस ये ख्वाहिश ये थी कि सब लोग भलाई की तरफ आ जाएं, अल्लाह की तरफ आ जाएं। देखो अल्लाह के नबी को कहा गया, या अय्युहल मुद्दस्सिर कुम फअंदिर, ए चादर पोश उठो अब उठ के खड़े हो जाओ। अल्लाह के नबी बैठे भी नहीं, बैठना इत्मीनान से अल्लाह के नबी को नसीब नहीं होता था। क्यों? इसलिए कि ये सब मुसीबतें आंखों के सामने ही, कमर टूट रही है तकलीफ से, इसीलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म हुआ कि उठो अब अल्लाह का पैगाम को आम करो। अल्लाह के नबी उठे। देखो जो लोग उठते हैं अल्लाह की तरफ बुलाने के लिए निकलते हैं, अल्लाह उनका हामी और नासिर बन जाता है, अल्लाह उनका हामी और नासिर बन जाता है। ऐसे माहौल में अल्लाह के नबी ने इकरा का पैगाम लेके उठे, दावत इल्लाह का काम लेके उठे, सब लोग अल्लाह के नबी को ताना देने लगे, सब लोग अल्लाह के नबी के दुश्मन बन गए, जानी दुश्मन बन गए, कत्ल करने के दर पे कत्ल की कोशिशें, साजिशें, अल्लाह अल्लाह कैसी कैसी मुसीबतें अल्लाह के नबी के ऊपर आए। बचाने वाली जात अल्लाह की थी, बचाने वाली जात अल्लाह की थी, तो सुभान अल्लाह अल्लाह बचा के रखा। ये पैगाम मेरे भाइयों उन तमाम बंदों के नाम है, उन तमाम लोगों के नाम है जो अल्लाह का पैगाम लेके निकलते ही अल्लाह उनके पीछे हो जाता है, अल्लाह उनकी मदद करने में आ जाता है। आप किसी भाई की भी मदद करो, जब तक आप मदद में रहेंगे अल्लाह आपकी मदद में रहेगा। सुभान अल्लाह, अलाउनु फी फिल अब्दी वल्लाहु फी आउनिल अखी, यानी जब आदमी अपने भाई की मदद में रहता है अल्लाह उसकी मदद करता है। सुभान अल्लाह, ऐसे बेशुमार वाकियात हैं। एक हदीस में बताता हूं, आपको अंदाजा होगा अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए जो उठने वाले हैं कैसा अल्लाह उनको इज्जत एहतराम उनका मकाम बुलंद करता है, उनका नाम रोशन करता है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में खुद कहा, वरफअना लका ज़िक्रक, ऐ नबी हमने आपका नाम को बहुत ऊंचा किया, बुलंद किया। कैसे? कुरान आप खोलेंगे, इस्माइल अलैहिस्सलाम का जिक्र है, इब्राहिम अलैहिस्सलाम का जिक्र है, वज़कुर फिल किताब इब्राहिम, वज़कुर फिल किताब मरियम, वज़कुर फिल किताब इस्माइल, ऐसे बेशुमार बातें आप सुने नबियों के नाम के साथ। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने प्यारे नबी का नाम को कैसे बुलंद किया? आप नमाज पढ़ते हैं, नमाज पढ़ते हैं, अजान दी जाती है मोहम्मदुर रसूलुल्लाह, अल्लाह के नबी का नाम को देखो कैसे रोशन अल्लाह ताला ने किया। खयामत तक आने वाले तमाम लोग मुसलमान वो नमाज भी पढ़ते हैं, अजान भी देते हैं, तो अल्लाह के नबी का जिक्र होता है। सुभान अल्लाह, अल्लाह के नबी के जिक्र के बगैर कोई दुआ नहीं है। आप दुआ करते हैं, दुआओं में अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद आपको पढ़ना जरूरी है, दुआ कबूल होने के लिए शर्त है नबी पर दरूद पढ़ें। जुमा के लिए बड़ी फजीलत यही कि दरूद का एहतमाम हो, आप नमाज पढ़ते हैं अत्तहियात में भी दरूद का एहतमाम हो। कैसे कैसे अल्लाह ताला ने नबी को बुलंद किया। इतना ही नहीं, एक जमाना आएगा, अल्लाह के नबी ने पेशन गोई दी, जमाना आएगा दज्जाल जब आएगा, दज्जाल को खत्म करने के लिए हजरत ईसा मसीह नाजिल होंगे, ईसा मसीहुल्लाह जब आएंगे उतरेंगे और ये सूद का कारोबार खत्म करेंगे, खिंजीर को खत्म करेंगे, टैक्स को मौकूफ करेंगे, यानी इस्लामी माहौल को आम करेंगे, पैसा इतना बढ़ जाएगा कोई जकात लेने वाला नहीं होगा। नमाज की जब बारी आती है, सुभान अल्लाह, नमाज की जब बारी आती है तो लोग कहेंगे ईसा अलैहि सलाम से आए आप नमाज पढ़ाए। सुभान अल्लाह, हजरत ईसा अलैहि सलाम कहेंगे मैं इसलिए नहीं भेजा गया हूं कि मैं लोगों की इमामत करूं, मैं उम्मत मुहम्मदिया के पीछे मैं मुख्तदी की हैसियत से आया, मुख्तदी की हैसियत से वो नमाज पढ़ेंगे, अल्लाह के नबी के उम्मती एक आगे बढ़ के नमाज पढ़ाएंगे। इमाम मेहदी अलैहि सलातु वस्सलाम रिवायतों में आता है वो नमाज पढ़ाएंगे, ईसा अलैहि सलाम पीछे नमाज पढ़ेंगे। मेरे भाइयों ये बताना चाह रहा हूं मैं, अल्लाह ताला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो ख्वाहिश है, जो हिरिस है कि तमाम लोग इस्लाम कबूल करें, तमाम लोग भलाई की तरफ आएं, तो ये पैगाम जब अल्लाह के नबी लेके उठे तो अल्लाह नबी का हामी बन गया, बल्कि हर उस आदमी के साथ अल्लाह रब्बुल आलमीन मदद और नासिर बन के रहेगा, मददगार और नासिर बन के रहेगा हर उस बंदे के साथ। मेरे भाइयों नीयतों को खालिस करने की आज सख्त जरूरत है,
भलाई चाहने की सख्त जरूरत है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस देखो, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने नबी का मकाम बुलंद किया, उन तमाम लोगों की इज्जत भी अल्लाह बुलंद करेगा, उन तमाम लोगों को भी अल्लाह ताला एहतराम करेगा। वैसे ही जैसे हम देखते हैं कई कई उलमा वफात पा चुके, मगर उनकी जो तालीमात है, उनका जो चलन, उनकी जो सिफात है, उनके शागिर्दों में नजर आता है, उनके औलाद में, उनकी नस्लों में दिखता है। हम देखते हैं सुभान अल्लाह बेशुमार वाकियात हैं इसे। ये असल में कहां से है? ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस देखो, अबू हुरैरा रजी अल्लाह अन्हु रावी हदीस है, सही मुस्लिम के अंदर, इमाम मुस्लिम अलैहि रहमा किताबुल बिर्रि वस्सलाति वल अदब इसके अंदर बाब बांधते हैं, बाब इदा अहब्बल्लाहु अब्दन अमरा जिब्राइल फअहब्बहु वअहब्बहु अहलुस समाई ثم يودع له القبول في الارض। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये जो हदीस है, अबू हुरैरा रजी अल्लाह अन्हु रावी हदीस है, कहते हैं जब अल्लाह ताला किसी बंदे से मोहब्बत करता है तो अल्लाह रब्बुल आलमीन जिब्रील अलैहि सलाम को बुला के हुक्म देते हैं, जिब्रील मैं फलां बंदे से मोहब्बत करता हूं, अमरा जिब्राइल फअहब्बा, ए जिब्रील तुम भी उनसे मोहब्बत करो। जरा हम इमेजिन करने के लिए पूरा जब फ्लाइट पे जाते हैं तो नीचे कैसा नजर आता है हमें, लोग कैसे दिखते हैं, तो ऐसे दिखने वालों में टिमटिमाने वाले मोती जैसे चमकने वाले सितारे नजर आएंगे फरिश्तों को। फरिश्तों से कहा जाएगा, जिब्रील कहेंगे देखो अरे फुला बंदा अल्लाह के लिए काम कर रहा है, फुला बंदी अल्लाह के लिए काम कर रही, इनसे अल्लाह मोहब्बत कर रहा है, तुम भी मोहब्बत करो। तुम मयूदा, फिर उसको डाल दिया जाएगा अहलुल अर्ध, जमीन वालों के दिलों के अंदर, जमीन वालों के दिलों के अंदर भी डाल दिया जाएगा। आप कभी देखे होंगे, लोग भी बोलते सुने रहेंगे, फुला आदमी को देखा मैं, चेहरा सुभान अल्लाह, कभी मुलाकात नहीं हुई, कभी मुलाकात नहीं हुई, चेहरे को देख के ही मोहब्बत दिल में आ गई। यह हदीस का नतीजा है मेरे भाई, यह अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हदीसों का नतीजा है। जो लोग अल्लाह के लिए काम करते हैं, मैं भी बताया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा देखकर ही लोग इस्लाम कबूल कर लेते, ऐसे सिफत से मुत्तसिफ होते हैं अल्लाह की तरफ बुलाने वाले। दाई इल्लाह, अल्लाह की तरफ बुलाने वाला एक दाई, यही सिफत से मुत्तसिफ होना चाहिए। ये दावत का काम करना वाले तो माइक ले लिए खड़े हो गए, फतवे देने लग गए, ये दावत का काम नहीं, भलाई चाहो, लोगों के भले और खैर ख्वाह बन जाओ, लोगों की खैर ख्वाही को जीतो, तभी जाकर अल्लाह ताला ने नबी से कहा फबिमा रहमतिन मिन अल्लाह लिंत लहु वलो कुंत फज्जन गलीज़ल क़ल्ब। अल्लाह ताला ने कहा है नबी, आपके इर्द गिर्द लोग जमा हुए ना, आपसे जो मोहब्बत कर रहे हैं ना, वो इसलिए कि आप नरम दिल हैं, इसलिए कि आप खैर खा हैं लोगों के। मेरे भाइयों, खैर खाही बोलने से नहीं, एक एक लिखने वाले ने बड़े अच्छे से लिखा कि लोग सिर्फ बातों से अपना बना लेते हैं, बातें नहीं मेरे भाइयों, किरदार की जरूरत है, अपने अखलाक को बना के दिखाने की जरूरत है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात खाली ये नहीं कि अल्लाह के नबी जब तक जिंदे थे लोगों की भलाई चाह रहे थे, उठाओ सुन्नत नबवी को, उठाओ सीरत नबवी को, उठाओ। कामयाबी ढूंढ रहे ना हम लोग, हम लोगों का एक जुनून है, हम कामयाब होना चाहते हैं तो कामयाबी की किताबें पढ़ते हैं, कामयाब होने के लिए लिटरेचर देखते हैं, फिल्म देखते हैं, हमारा एक जुनून बन गया। अरे कामयाब होना चाहते हैं तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को उठाओ। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह पैगाम देखे भेजा है, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम वाला, सबसे सीधा और सच्चा रास्ता। कामयाब होना चाहते हैं, फमन ज़ुहज़िहा अनिन नार वउदखिलल जन्ना फ़क़द फ़ाज़। रब्बे ज़ुल जलाल, कायनात का वो खालिक व मालिक व मुदब्बिर व कहार का कहना है, यकीनन कामयाबी इसमें है कि आदमी जहन्नम से बचा लिया जाए। अब अल्लाह ताला का जुमला कामयाब होना, हम ये बोल रहे हैं कि दुनिया में कमाई कमाना, बैंक बैलेंस बनाना, पैसे कमाना, यह कामयाबी, अरे झूठा, झूठे तो हम हुए। रब्बे ज़ुल जलाल, नऊज़ु बिल्लाह, अल्लाह की पनाह। रब का कलाम एक तरफ है, अल्लाह रब्बुल आलमीन का फरमान है, इन्नल्लज़ीना आमनू व अमिलुस सालिहात सयजअलु लहुमुर रहमान वुद्दा। तुम जो चाहते हो इज्जत और एहतराम, लोग चाहते ना, लोग चाहते ये कि मैं आऊं तो लोग मेरे से मुलाकात करें, मेरी इज्जत दें, मेरा एहतराम करें, मेरे लिए उठ के खड़े हो जाएं। अल्लाह ताला फरमा रहा है, ईमान लाओ और अमले साले करो, सयजअलु लहुमुर रहमान वुद्दा। रहमान का काम है ये कि अल्लाह ताला लोगों के दिलों में तुम्हारी मोहब्बत को डाल देगा। आज हमारी कैफियत क्या है मेरे भाई, हमारी हालतें कैसी हैं, हमारे अंदर कैसे ईगो भर चुका है, हमारे दिलों के अंदर कैसे नफरतें पनप रही हैं, कैसे हम एक दूसरे के दुश्मन बने हुए हैं। मेरे भाइयों, घरों में भाइयों की हालत देखें कैसी है, सालों से बात नहीं, विरासत का झगड़ा है,
पढ़े नहीं हैं, लिखे नहीं हैं। मेरे भाइयों, किसी का नुकसान हुआ तो लोग बहुत खुशी से देखने आते हैं, खुशी से देखने आते हैं, उसको तसल्ली देने के लिए नहीं, खुद को तसल्ली देने के लिए कि हाँ इसको नुकसान हुआ है। यह हमारी कैफियत बन चुकी है मेरे भाई। वो नबी सुभान अल्लाह रहमतुल लिल आलमीन की उम्मती हम कैसे कहला सकते हैं? झूठी जबान से भी हम नहीं बोल सकते कि हम नबी की उम्मती हैं। वो नबी सुभान अल्लाह रहमतुल लिल आलमीन बना के भेजा गया। किसी जानवर को देखकर भी अल्लाह के नबी बोलते मालिक को बुलाओ, मालिक को बुलाओ, और कहते मालिक से इसके ऊपर इसकी ताकत से ज्यादा वजन न डालना। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद आगे बढ़ते, सफर में होते, तमाम भाइयों का अपना अपना एक काम होता था, अपना अपना एक काम होता था। अल्लाह के नबी बोलते चलो मेरा काम यह कि मैं लकड़ियां जमा करूंगा। कौन है आज हमारे अपने लोगों में? मेरे भाइयों सभी लोग इसके अंदर शामिल है, सब लोग इसके अंदर शामिल हैं। एक आदमी है मैं ऐसा हूं तो ऐसा रहूंगा, ये ईगोपन इस्लाम के अंदर काबिल कबूल नहीं है। इस्लाम यह चाहता है कि सब एक दूसरे की भलाई चाहने वाले बन जाएं, खैर ख्वाह बने। ला युमिनु अहदुकुम हत्ता अकूना अहब्ब इलैही मिन वालिदिही व वलदिही वन्नासि अजमईन। अल्लाह के नबी से जितनी सबसे ज्यादा मोहब्बत माँ बाप वालिदैन सबसे बढ़कर मोहब्बत करने वाले बन जाएं। इसी तरह एक और हदीस, आदमी जब तक अपने भाई से वही पसंद ना करे जो खुद के लिए पसंद करता है। ला युमिनु अहदुकुम हत्ता अकूना हत्ता युहिब्ब लि अखीहि मा तुहिब्बु लिनफ्सिक। अपने लिए जो पसंद करते हैं वो अपने भाई के लिए भी पसंद करें। बहरहाल मेरे भाइयों, खुलासा मैं कहूं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो सिफत है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कई सिफात हैं, उनमें से एक सिफत ये कि सब लोग इस्लाम लाएं, सब लोग ईमान को कबूल कर लें। सीरत नबवी के अंदर वो तालीमात आज भी मौजूद हैं, कयामत तक मौजूद रहेंगे। वो तालीमात का एक एक तालीम के अंदर जो झलक, जो पैगाम, जो रोशन दलील है वो यही कि आप इस्लाम की तरफ आएं, भलाई की तरफ आएं। इस्लाम का नाम ही अमन और शांति। अल्लाह रब्बुल आलमीन इतना ही नहीं कि दीन को फैलाने से शांति और अमन सुकून देगा, बल्कि इस्लाम के ऊपर अमल करने से अल्लाह ताला दुश्मनों के ऊपर रोब दबदबा भी डालेगा, दुश्मनों को डराएगा भी अल्लाह ताला। सुभान अल्लाह, ये इस्लाम के अंदर रखा गया है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही का वाकिया, जब खैबर की तरफ अल्लाह के नबी बढ़े, बादशाहों के नाम खतूत लिखे, जब ईरान और फतह, ईरान और मुल्क रूम जंगें चल रही थी, गुलिबतुर रूम, रूम हार गया, ईरान जीत गया, ईरान का बादशाह जब फलस्तीन गया मस्जिद अक्सा की तरफ, वहां जब जा रहा था तो खत मिला, अरबी में खत लिखा हुआ था, उसको पढ़ना नहीं आता। अरब से कोई आए हैं तो बुलाओ, ये बोलकर भेजा। तो अबू सुफियान जब उनको मिले, अबू सुफियान लेटर पढ़ रहे थे, ये अरबी खत को देखकर ही अबू सुफियान को देने से पहले बादशाह घबरा गया। अरबी इबारतों के अंदर उतनी रोब और दबदबे वाली बातें अल्लाह ताला ने लिख के रखा है, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए से लिखवाया अल्लाह ताला ने। तो मेरे भाइयों बताना ये चाह रहा हूं कि इस्लाम के अंदर हर हर चीज जो हम चाहते हैं वो मौजूद है। हम भटक कर ढूंढ रहे हैं, हम राह भटक कर देख रहे हैं कि इंसान चाह रहा है कि आराम से रहूं, नमाजें छोड़ दूं, मैं इत्मीनान रहूंगा, आराम से रहूंगा। अल्लाह उसमें आराम इत्मीनान नहीं रखा मेरे भाई। कामयाबी मौजन बुला रहा है हैया लल फला, बल्कि हमें दुनिया की तरफ भाग रहे हैं। कान में अजान की आवाज तो पड़ रही, मगर जू रेंगने का एहसास भी हमारे अंदर नहीं पैदा हो रहा। ये कामयाब हम कैसे होंगे? बहरहाल हम लोगों के लिए आज सख्त जरूरत है। हम सब आपस में एक दूसरे से मिजाज अलग अलग है, मिजाजें अलग अलग हैं। हमारे मसलकी एतबार से हम अलग होंगे, मगर मिल्लत के एतबार से मेरे भाइयों सब मिलके, सब एकजुट होने की आज हमारे लिए जरूरत है। दुश्मन आज हमारे ऊपर खड़ा है, दुश्मन की चालबाजियां हमारे ऊपर खड़ी हैं, तो सब मुसलमानों को हमें एक होना चाहिए पहले, उसके बाद हम अपने दीन का जायजा लें, अपने तरीकों का, अपने रस्मों रिवाज का जायजा लें, और जो बिदात और खुराफात से मिली उसे हटाएं, पाक करें। ईमान इस्लाम को हमारे अपने दिलों में है उसे खंगालें और साफ और सुथरा रखने की कोशिश करें। और अल्लाह के नबी की जो सिफत है कि सब लोग इस्लाम लाएं, हर दाई अल्लाह की तरफ बुलाने वाले आदमी के लिए ये सिफत अपने दिलों में पैदा करने की सख्त जरूरत है। अल्लाह से मैं दुआ करता हूँ आखिर में, इलाहुल आलमीन बोलने वाले को सबसे पहले बोलने ज्यादा, तमाम सुनने वालों को अल्लाह सुनने से ज्यादा अमल की तौफीक नसीब फरमा। इलाहुल आलमीन हम तमाम लोग तेरे घर में बैठे हैं अल्लाह, तुझसे दुआएं करते हैं, हमारी दुआओं को कबूल फरमा, हमारी इल्तिजाओं को कबूल फरमा। ऐ अल्लाह हमारे दिलों में ईमान को पैवस्त बना, हमारे दिलों के अंदर ईमान की ताजगी, ईमान की मिठास पैदा फरमा। ऐ अल्लाह हम तमाम को ईमान को बढ़ाने वाले जो अमाल हैं उसे कसरत से करने की तौफीक अता फरमा। ऐ अल्लाह हम तमाम जिस तरह मिलजुल के बैठे हैं अल्लाह, तेरी तौफीक से बैठे हैं, जन्नत में दाखिल होने की भी हम सबको तौफीक अता फरमा। ऐ अल्लाह हमारे वालिदैन के ऊपर रहम करम का मामला फरमा,
उनके हक में दुआएं कसरत से करते रहने की तौफीक अता फरमा। रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा। अल्लाह जो भी ईमान की हालत में वफात पाएँ अल्लाह सबकी मगफिरत अता फरमा, उनकी कब्रों को कुशादा फरमा। वो जो भी वफात पाएँ अल्लाह उनसे इबरत हासिल करने की हम सबको तौफीक अता फरमा। अल्लाह हम जो भी नेक काम करते हैं, नेकियाँ कमाने की कोशिश करते हैं, अल्लाह हमारी कोशिशों को कबूल फरमा, हमारे लिए रास्ते हमवार बना। अल्लाह जहाँ जहाँ जालिम अपना जुल्म का डंका बजा रहा है अल्लाह उन जालिमों को हिदायत दे, यानी तो उनकी सफाई हस्ती कर दे। अल्लाह जो भी मजलूमीन है अल्लाह मुसलमान फलस्तीन में हो या जहाँ कहीं भी हो अल्लाह उनकी गैबी मदद अता फरमा। जिस तरह तूने बदर के मैदान में गैबी मदद अता की थी वैसे मुसलमानों की गैबी मदद अता फरमा। अल्लाह तमाम लोगों को आपस में मिलजुल के रहने, इत्तेहाद के साथ रहने की, इत्तेफाक के साथ रहने की तौफीक अता फरमा। अल्लाह इस्लाम को समझने वाला, इस्लाम के ऊपर मरते दम तक अमल करने वाला हम सबको बना। जब मौत दे आखिरी सांसों में जब हमें पहुँचा तो अल्लाह हमारी ज़बानों पर कलमा तैयबा जारी फरमा। आमीन या रब्बल आलमीन। बारकल्लाहु बारकल्लाहु लना व लकुम फिल कुरआनिल मजीद व नफ़अना व इय्याकुम मिन्हु तआला।